सभी विज्ञापन सुनने वाले श्रोताओं को अरविंद अनाउंसर का प्यार भरा आदाब। आपके शहर, कस्बे, गांव, गली, मोहल्ले आपके दरवाजे पर अरविंद भाई सरवन्ना वाले लेकर आए हैं खोए वाली मटका कुल्फी 10 रुपया और स्पेशल कुल्फी 20 रुपए वाली। आइए हमारी प्रचार गाड़ी के पास में खोए वाली कुल्फी खाएंगे, मस्त मस्त हो जाएंगे। गर्मी लगे है रानी, गर्मी लगे है। खोए वाली मटका कुल्फी ना खाई तो हसरत रहेगी, हमेशा जुबान पर शिकायत रहेगी। आके जुल्फों की छैया 10 रुपए वाली, स्पेशल 20 रुपए वाली। दूध, खोया, चीनी, पिस्ता, काजू, बादाम सभी मेवाओं से निर्मित मजेदार जायकेदार, जो खाएगा एक बार वो मांगेगा बार बार। स्वाद ही जिंदगी, स्वाद ही भरोसा, स्वाद ऐसा जो बदल दे आपकी दुनिया। चांद की तारीफ तुम सितारों से पूछो, खोए वाली मटका कुल्फी की तारीफ तुम हजारों से पूछो। 10 रुपए वाली, स्पेशल 20 रुपए वाली। और भैया किसी को प्रचार बढ़ाना हो, किसी भी प्रकार का प्रचार, तो संपर्क करेंगे अरविंद भाई बुलेंसर वालों से। अरविंद भाई का नंबर नोट कर लीजिए दिलो दिमाग की डायरी पर। अरविंद भाई का नंबर है 7906577617। प्यार की मल दूं गोरे रंग पे। कुल्फी तो बहुत लोग लेकर आते हैं, पर कोई हम जैसा नहीं। हमारी कुल्फी खाने में मजा ना आए तो कोई पैसा नहीं। आ जाओ भाई आ जाओ, बच्चों दौड़ के भाग के लपक के आ जाओ, खा लो ठंडी ठंडी मटका कुल्फी। गर्मी लगे है रानी, गर्मी लगे है। सोनू, मोनू, चिंटू, बबलू बढ़कर आ जाओ, बच्चों सब बढ़कर आ जाओ, खा लो ठंडी ठंडी मटका कुल्फी। ये खोए वाली मटका कुल्फी है, खोए वाली मटका कुल्फी मात्र 10 रुपए और 20 रुपए वाली। ये खोए वाली मटका कुल्फी है, खोए वाली मटका कुल्फी 10 रुपए वाली और 20 रुपए वाली। दे दे आंचल की हवा। बड़ी हसरत तुम्हें बुलाने की, जरूरत किसी बहाने की, तमन्ना मेरे दिल में खोए वाली मटका कुल्फी खिलाने की। इंतजार ना करें, इंतजार की घड़ियां समाप्त कर दी गई हैं। बड़े बड़े फिल्मी स्टार भी खाते हैं खोए वाली मटका कुल्फी जनाब। पाँव जले है रानी, पाँव जले हैं। सैफ अली खान, शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान, फिरोज खान, संजय खान, जितेंद्र, धर्मेंद्र, जूही चावला, करीना और करिश्मा की पसंद। को बिठा जुल्फों की छैया। दाम में कम, माल में दम, 10 रुपए वाली, स्पेशल 20 रुपए वाली। और भैया किसी को प्रचार बढ़ाना हो, संपर्क करेंगे मोबाइल नंबर 7906577617 पर। और भैया किसी को प्रचार बढ़ाना हो, संपर्क करेंगे मोबाइल नंबर 7906577617 पर। मिलती है जिंदगी में मोहब्बत कभी कभी, मिलती है खाने को ऐसी मटका कुल्फी कभी कभी। अरे नहाना है तो बीच दरिया में नहाओ, किनारों में क्या रखा है। खोए वाली मटका कुल्फी खानी है तो अरविंद भाई की प्रचार गाड़ी पर आओ, इशारों में क्या रखा है। पत्ती पे गिरी शबनम, पत्ती कभी नम नहीं होती। मटका कुल्फी खाने से दौलत कभी कम नहीं होती। मात्र 10 रुपए वाली, स्पेशल 20 रुपए वाली। मेरे पास आइएगा, खोए वाली मटका कुल्फी खाइएगा, मैं खिलाऊंगा बड़े प्यार से, लेकिन भैया मुझे बचाना उधार से। भाई साहब उधार मांगकर शर्मिंदा ना करें, फूल है गुलाब का, इसे खराब ना करो। ये कुल्फी लाए हैं अरविंद भाई सरवन्ना वाले, इनसे उधार ना करो। ऐसा भी प्रचार हो, किसी भी प्रकार का प्रचार बढ़ाने के लिए घर बैठे विज्ञापन व्हाट्सएप द्वारा मंगाने के लिए 7906577617 पर संपर्क करें।
भैया प्यार कभी झुकता नहीं, मुस्क कभी छुपता नहीं, हमारी मटका कुल्फी का स्वाद कभी चुकता नहीं। ये बड़ी दूर से लाई गई है, इसमें मेवा मिलाई गई है, मिलती कहाँ है ऐसी खोए वाली मटका कुल्फी भाई साहब? ये तो आपके लिए ऑर्डर देकर मंगवाई गई है। दिल पे क्या गुजरी अनजान क्या जाने, दिल पे क्या गुजरी अनजान क्या जाने, मटका कुल्फी का स्वाद नादान क्या जाने। हवा के साथ उड़ गया घर एक परिंदे का, कैसे बनाया था घोंसला तूफान क्या जाने। हुस्न हाजिर है मोहब्बत की सजा पाने के लिए, दिल धड़कता है मटका कुल्फी खाने के लिए। यूं तो मेरी कुल्फी है जमाने के लिए, खोए वाली मटका कुल्फी लाए हैं तुम्हें खिलाने के लिए। ए मेरे दोस्त जिंदगी भर मुस्कुराते रहो, गर्मी लगे तो खोए वाली मटका कुल्फी खाते रहो। फूल गालों पर खिल जाएंगे, दिल टूट के मिल जाएंगे, अरविंद भाई सरभन्ना बालों की खोए वाली मटका कुल्फी जो खाएंगे, उनके चेहरे गुलाब की तरह खिल जाएंगे। कहना है कि टूटे हुए पैमाने में जाम नहीं आता, कहना है कि टूटे हुए पैमाने में जाम नहीं आता, इश्क में मरीज को आराम नहीं आता। दिल तोड़ने से पहले सोच लेते, टूटा दिल किसी के काम नहीं आता। अजी अपने पैसे का भरपूर फायदा उठाइए, माल खाइए ऐसा बेकार न जाए पैसा। भैया पान खाया थूक दिया, सिगरेट पिया फूक दिया, ये मटका कुल्फी बनाएगी आपके मुंह का स्वाद और दिमाग को पहुंचाएगी ताजगी भरा एहसास। झूठों की महफिल में अब सच्चे आने लगे हैं, आशिकों की महफिल में अब बच्चे आने लगे हैं। लड़कियों को बहम है कि खूबसूरती बढ़ गई है, हकीकत तो ये है कि मोबाइलों में अब कैमरे अच्छे आने लगे हैं। और भैया किसी को प्रचार बढ़ाना हो, किसी भी प्रकार का प्रचार, तो संपर्क करेंगे अरविंद भाई बुलेंसर वालों से। अरविंद भाई का नंबर नोट कर लीजिए दिलो दिमाग की डायरी पर। अरविंद भाई का नंबर है 7906577617। नंबर अगर आप नहीं लिख पाए हो तो फिर से सुन लो। चिप भरवाने के लिए, प्रचार भरवाने के लिए अरविंद भाई का मोबाइल नंबर है 7906577617। सभी विज्ञापन सुनने वाले श्रोताओं को अरविंद अनाउंसर का प्यार भरा आदाब। आपके शहर कस्बे गांव गली मोहल्ले आपके दरवाजे पर अरविंद भाई सरभन्ना वाले लेकर आए हैं खोए वाली मटका कुल्फी 10 रुपया और स्पेशल कुल्फी 20 रुपए वाली। आइए हमारी प्रचार गाड़ी के पास में खोए वाली कुल्फी खाएंगे, मस्त मस्त हो जाएंगे। गर्मी लगे है रानी गर्मी लगे है, खोए वाली मटका कुल्फी ना खाई तो हसरत रहेगी, हमेशा जुबान पर शिकायत रहेगी। आके यहाँ जुल्फों की छैया 10 रुपए वाली, स्पेशल 20 रुपए वाली। दूध खोया चीनी पिस्ता काजू बादाम सभी मेवाओं से निर्मित मजेदार जायकेदार, जो खाएगा एक बार वो मांगेगा बार बार। स्वादी जिंदगी स्वादी भरोसा, स्वाद ऐसा जो बदल दे आपकी दुनिया। चांद की तारीफ तुम सितारों से पूछो, खोए वाली मटका कुल्फी की तारीफ तुम हजारों से पूछो। 10 रुपए वाली, स्पेशल 20 रुपए वाली। और भैया किसी को प्रचार बढ़ाना हो, किसी भी प्रकार का प्रचार, तो संपर्क करेंगे अरविंद भाई बुलेंसर वालों से। अरविंद भाई का नंबर नोट कर लीजिए दिलो दिमाग की डायरी पर। अरविंद भाई का नंबर है 7906577617। प्यार की मल दूं गोरे रंग पे। कुल्फी तो बहुत लोग लेकर आते हैं पर कोई हम जैसा नहीं, हमारी कुल्फी खाने में मजा ना आए तो कोई पैसा नहीं।
आ जाओ भाई आ जाओ, बच्चों दौड़ के भाग के लपक के आ जाओ। गर्मी लगे है रानी गर्मी लगे है। सोनू मोनू चिंटू बबलू बढ़कर आ जाओ, बच्चों सब बढ़कर आ जाओ। खा लो ठंडी ठंडी मटका कुल्फी। ये खोए वाली मटका कुल्फी है, खोए वाली मटका कुल्फी मात्र 10 रुपए और 20 रुपए वाली। ये खोए वाली मटका कुल्फी है, खोए वाली मटका कुल्फी 10 रुपए वाली और 20 रुपए वाली। दे दे आंचल की हवा। बड़ी हसरत तुम्हें बुलाने की, जरूरत किसी बहाने की, तमन्ना मेरे दिल में खोए वाली मटका कुल्फी खिलाने की। इंतजार न करें, इंतजार की घड़ियां समाप्त कर दी गई हैं। बड़े बड़े फिल्मी स्टार भी खाते हैं खोए वाली मटका कुल्फी जनाब। पाँव जले है रानी पाँव जले हैं। सैफ अली खान, शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान, फिरोज खान, संजय खान, जितेंद्र, धर्मेंद्र, जूही चावला, करीना और करिश्मा की पसंद। को बिठा जुल्फों की छैया। दाम में कम माल में दम, 10 रुपए वाली स्पेशल 20 रुपए वाली। और भैया किसी को प्रचार बढ़ाना हो संपर्क करेंगे मोबाइल नंबर 79 0 65 17 617 पर। और भैया किसी को प्रचार बढ़ाना हो संपर्क करेंगे मोबाइल नंबर 79 0 65 17 617 पर। मिलती है जिंदगी में मोहब्बत कभी कभी, मिलती है खाने को ऐसी मटका कुल्फी कभी कभी। अरे नहाना है तो बीच दरिया में नहाओ, किनारों में क्या रखा है। खोए वाली मटका कुल्फी खानी है तो अरविंद भाई की प्रचार गाड़ी पर आओ, इशारों में क्या रखा है। पत्ती पे गिरी शबनम पत्ती कभी नम नहीं होती, मटका कुल्फी खाने से दौलत कभी कम नहीं होती। मात्र 10 रुपए वाली स्पेशल 20 रुपए वाली। मेरे पास आइएगा, खोए वाली मटका कुल्फी खाइएगा, मैं खिलाऊंगा बड़े प्यार से, लेकिन भैया मुझे बचाना उधार से। भाई साहब उधार मांगकर शर्मिंदा ना करें, फूल है गुलाब का इसे खराब ना करो। ये कुल्फी लाए हैं अरविंद भाई श्रवन्ना वाले, इनसे उधार ना करो। ऐसा भी प्रचार हो, किसी भी प्रकार का प्रचार बढ़ाने के लिए घर बैठे विज्ञापन व्हाट्सएप द्वारा मंगाने के लिए 79 0 65 17 617 पर संपर्क करें। भैया प्यार कभी झुकता नहीं, मुस्क कभी छुपता नहीं, हमारी मटका कुल्फी का स्वाद कभी चुकता नहीं। ये बड़ी दूर से लाई गई है, इसमें मेवा मिलाई गई है, मिलती कहाँ है ऐसी खोए वाली मटका कुल्फी भाई साहब। ये तो आपके लिए ऑर्डर देकर मंगवाई गई है। दिल पे क्या गुजरी अनजान क्या जाने, दिल पे क्या गुजरी अनजान क्या जाने, मटका कुल्फी का स्वाद नादान क्या जाने। हवा के साथ उड़ गया घर एक परिंदे का, कैसे बनाया था घोंसला तूफान क्या जाने। हुस्न हाजिर है मोहब्बत की सजा पाने के लिए, दिल धड़कता है मटका कुल्फी खाने के लिए। यूं तो मेरी कुल्फी है जमाने के लिए, खोए वाली मटका कुल्फी लाए हैं तुम्हें खिलाने के लिए। ए मेरे दोस्त जिंदगी भर मुस्कुराते रहो, गर्मी लगे तो खोए वाली मटका कुल्फी खाते रहो। फूल गालों पर खिल जाएंगे, दिल टूट के मिल जाएंगे। अरविंद भाई श्रवन्ना वालों की खोए वाली मटका कुल्फी जो खाएंगे, उनके चेहरे गुलाब की तरह खिल जाएंगे। कहना है कि टूटे हुए पैमाने में जाम नहीं आता, कहना है कि टूटे हुए पैमाने में जाम नहीं आता। इश्क में मरीज को आराम नहीं आता, दिल तोड़ने से पहले सोच लेते, टूटा दिल किसी के काम नहीं आता। अजी अपने पैसे का भरपूर फायदा उठाइए, माल खाइए, ऐसा बेकार न जाए पैसा। भैया पान खाया थूक दिया, सिगरेट पिया फूक दिया, ये मटका कुल्फी बनाएगी आपके मुंह का स्वाद और दिमाग को पहुंचाएगी ताजगी भरा एहसास।
झूठों की महफिल में अब सच्चे आने लगे हैं, आशिकों की महफिल में अब बच्चे आने लगे हैं। लड़कियों को वहम है कि खूबसूरती बढ़ गई है, हकीकत तो ये है कि मोबाइलों में अब कैमरे अच्छे आने लगे हैं। और भैया किसी को प्रचार बढ़ाना हो, किसी भी प्रकार का प्रचार, तो संपर्क करेंगे अरविंद भाई बुलेंसर वालों से। अरविंद भाई का नंबर नोट कर लीजिए दिलो दिमाग की डायरी पर। अरविंद भाई का नंबर है 79 0 65 17 617। नंबर अगर आप नहीं लिख पाए हो तो फिर से सुन लो। चिप भरवाने के लिए, प्रचार भरवाने के लिए अरविंद भाई का मोबाइल नंबर है 79 0 65 17 617।